जटपट दुकान, स्टोर बनाने से आपके स्टोर को हर घर तक ले जाने तक बिग ब्लिस, बिग ब्लिस, हर कारोबारी की खुशियों की चाबी, खुशियों की अपनी दुकान युक्रेन संकट के चलते ही न केवल गाड़ी चलाना जेपर भारी पढ़ रहा है बलकि मकान बनाना भी महंगा पढ़ेगा आयातित कोईला और पेट कोग जैसे कच्छे माल के दाम बढ़ने से अगले एक महीने में सीमेंट की कीमते 6-13% बढ़ सकती है और सीमेंट की बोड़ी का भाव 400 रुपए के पार जा सकता है सीमेंट इंडस्ट्री के मताबिक बीते 6 महीने में कोईला और पेटको के दाम 30 से 50 प्रतीशत बढ़ गए हैं कुरिसिल की एक रिपोर्ट कहती है कि एक साल में सीमेंट के दाम बढ़कर 390 रुपे प्रती बैग तक पहुँच गए हैं अगले एक महीने में सीमेंट 25 से 50 रुपे और महेंगी हो सकती है क्योंकि कमपनिया बढ़ी हुई उत्पादन लागत का बोज ग्रहा को पर डालने जा रही है दरसल क्लिंकर की मैनिफेक्चरिंग के लिए कोईला और पेटको की जरूरत होती है जो सीमेंट इंडस्ट्री के लिए एहम कच्चा माल है सीमेंट कमपनियों के मताबिक पेटरॉल डीजल महेंगा होने से उनकी मुश्किले और बढ़ गई है महीं पैकेजिंग मटीर्स की लागत परिवाहन और डिस्टिबूशन कॉस्ट काफी बढ़ गया है उनका कहना है कि बीते वितवर्श ब्रेंट क्रूड 75 प्रतीशत से जादा महेंगा हो गया है इसके चलते जनवरी मार्च तीमाही के दोरान अंतरवास्ची बजार में पैटकोक के दाम और सितम 43 प्रतीशत बढ़ गए है महीं सीमेंट की उची कीमतों का असर सीधा कंस्ट्रॉक्शन सेक्टर पर पढ़ेगा जो पहले से स्टील के उची कीमतों के चलते परिशानी से जूज रही है महीं एक बड़ी सीमेंट कंपनी के सीनर आफिसर के मताबेक वितवर्श अमेरिकी पैटकोक 96 प्रतीशत महेंगा हो गया है वहीं घरेलू पैटकोक के दाम भी मार्च में 26 प्रतीशत और महीने में अब तक 21 प्रतीशत बढ़ गए है इस बीच समुद्र के रास्ते मार्डुलाई महेंगा होने से एक साल में आयाति पैट्रोलियम कोक के दाम करीब दोगुना यानि 9951 रुपे प्रतीटन हो गए है ऐसे में उनके लिए सीमेंट के दाम बढ़ाना मजबूरी है साथ ही 2021 की पहली 6 महीने में सीमें की मांग 20 प्रतीशत बढ़ी थी लेकिन बेमौसम बारिश रेत की किलत और श्रमिकों की कमी के चलते दूसरे 6 महीनों में ये सुस्तिया चा गई इसके चलते पूरे वितवर्ष की डिमांड ग्रोथ सिर्थ 7 प्रतीशत रहे गई है कीमते जादा रहने में 2022 में भी सुस्ति रहेगी सीमेंट की बिकरी 5 से 7 प्रतीशत बढ़ सकती है आपके प्रोडक्ट बेचने से आपकी सेल बढ़ाने तर बिग ब्लिस बिग ब्लिस हर कारोबारी की खुशियों की चाबी खुशियों की अपनी दुकान झाल